वर्ल्ड का सबसे बड़ा होममेड पिज्जा हम दोनों मिलकर खाने वाले हैं। टारगेट रखा है 10 मिनट का। दो खाना चबा चबा के अच्छे से खाना चाहिए। ये खाएंगे पिज्जा। अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो भर भर के लाइक दे दीजिए, कुछ इस तरह भर भर के लाइक दे दीजिए।